સુરતના બેસ્તાન વિસ્તારની યુવતીને લગ્નની લાલચ આપી લિંબાતના યુવાને બળાત્કાર ગુજાર્યો હોવાની સાથે ઊંચીના લીધેલા રૂપિયા પરત ના આપતા ફરિયાદ નોંધાઈ છે સુરતના બેસ્તાન પોલીસ મથક વિસ્તારમાં રહેતી યુવતીને લિંબાયત ખાતે મારુતિનગર રહેતા सुबेदुलना उर्फ रिजवान खान लग्ननी लालच આપે તેણી સાથે બળાતકાર गुजारे 3 વખત ગર્ભવતી બનાવી ગરપ વાત કરાવી लग्नને કરી ધમકી આપી હતી સાથે ઉંછી ના લીધેલા 6 લાખ રૂપિયા પણ પરત ન આપતા આખરે યુવતી એ બેહસ્તન પોલીસ મતકે ફરિયાદ નોંધાવી હતી મે બેહસ્તન પોલીસ સ્ટેશન કે બહાર હું મેરે شادی ہوئی તે લવ મેરે ડિવોર્સ હો ગયા تھا ઉનોને મેરે સે જૂઠ બોલકે બીજી شادی કરી થી छह महीने में डिवोर्स हो गया डिवोर्स होने के बाद पंद्रह दिन बाद वापस वो मेरे पास रिटर्न आए तलाक के टाइम जो बच्चे को छह लाख रुपए दिए थे वो भी वापस लेके चले गए थोड़ा थोड़ा करके पूरे छह लाख ले गए गहने भी सब गिरवी रखे हैं और पेट में शादी का लालच दे के दो साल से तीन बार मेरा गर्भपात करवा दिया अभी चौथी बार वापस से रह गया मैंने उनको बोला कि मेरे को वापस से प्रेगनेंसी रह गई तो मुझे जबरदस्ती टेबलेट ला खिला रहे थे मैं नहीं खाई तो मुझे मारने लगा मैं इधर पुलिस स्टेशन में आई मेरे को इंसाफ चाहिए सर पुलिस स्टेशन में आई, मैंने सीपी और डीसीपी सर से हेल्प मांगी मुझे हेल्प मिली है बहुत सपोर्ट मिला है और उसकी जामिन कैंसल हो गई तो मुझे फोन लगा कि मुझे धमकी दे रहा है जान से मारने की के केस वापस ले ले और नहीं तो मैं तेरा बच्चा उठवा लूंगा तुझे जान से मरवा दूंगा जिस रिक्शे में जाती हूँ उस रिक्शे में ठुकवा दूंगा मैं सर पुलिस से मैं यही चाहती हूँ कि मुझे वो ऐसा बोलवा रहा है लोगों से कि उसको बोलो समाधान के लिए कितने रुपए चाहिए मुझे सर एक रुपए भी नहीं चाहिए मेरी जिंदगी और मेरे बच्चे की जिंदगी उसने खराब की और उसको सजा मिलनी चाहिए मेरा एक बच्चा है दो साल का और वापस से तीन महीने की प्रेगनेंसी मुझे है अभी मुझे मेरे दोनों बच्चे के लिए इंसाफ चाहिए